मैं एक घर के करीब से गुजर रहा था कि अचानक मुझे उस घर के अंदर से एक बच्चे की रोने की आवाज सुनाई दी। उस बच्चे की आवाज में इतना दर्द था कि अंदर जाकर वह बच्चा क्यों रो रहा है यह मालूम करने से मैं खुद को रोक न सका। अंदर जाकर मैंने देखा कि एक माँ अपने 10 साल के बेटे को आहिस्ता से मारती और बच्चे के साथ खुद भी रोने लगती। मैंने आगे होकर पूछा, बहन जी, आप इस छोटे से बच्चे को क्यों मार रही हैं जबकि आप खुद भी रो रही हैं? उसने जवाब दिया, भाई साहब, इसके पिताजी भगवान को प्यारे हो गए हैं और हम लोग बहुत ही गरीब हैं। उनके जाने के बाद मैं लोगों के घरे में काम करती हूँ और इसकी पढ़ाई का खर्च बड़ी मुश्किल से उठाती हूँ और यह कमबख्त रोज स्कूल देर से जाता है और रोजाना घर देर से आता है। जाते हुए रास्ते में कहीं खेल कूद में लग जाता है और पढ़ाई की तरफ जरा भी ध्यान नहीं देता है, जिसकी वजह से रोजाना अपनी स्कूल की वर्दी गंदी कर लेता है। मैंने बच्चे और उसकी माँ को जैसे तैसे थोड़ा समझाया और अपने घर चल दिया। इस घटना को कुछ ही दिन बीते थे कि एक दिन सुबह सुबह कुछ काम से मैं सब्जी मंडी गया तो अचानक मेरी नजर उसी 10 साल के बच्चे पर पड़ी जो रोजाना घर से मार खाता था। मैं क्या देखता हूँ कि वह बच्चा मंडी में घूम रहा है और जो दुकानदार अपनी दुकानों के लिए सब्जी खरीद कर अपनी बोरियों में डालते हैं उनमें से सब्जी जमीन पर गिर जाती है, वह बच्चा उसे फौरन उठाकर अपनी झोली में डाल लेता। और यह नजारा देख मैं परेशानी से सोच रहा था कि चक्कर क्या है। मैं उस बच्चे का चोरी चोरी पीछा करने लगा। जब उसकी झोली सब्जी से भर गई वह सड़क के किनारे बैठकर उसे ऊंची ऊंची आवाज लगाकर सब्जी बेचने लगा। मुंह पर मिट्टी, गंदी वर्दी और आंखों में नमी। ऐसा महसूस हो रहा था कि ऐसा दुकानदार जिंदगी में पहली बार देख रहा हूँ। अचानक एक आदमी अपनी दुकान से उठा जिसकी दुकान के सामने उस बच्चे ने अपनी नन्ही सी दुकान लगाई थी। उसने आते ही एक जोरदार लात मारकर उस बच्चे की नन्ही सी दुकान को एक झटके में रोड पर बिखेर दिया और बाजू से पकड़कर उस बच्चे को उठाकर धक्का दे दिया। वह बच्चा आंखों में आंसू लिए चुपचाप दोबारा अपनी सब्जी को इकट्ठा करने लगा और थोड़ी देर बाद अपनी सब्जी एक दूसरे दुकान वाले के सामने डरते डरते लगा ली। भला हो उस शख्स का जिसकी दुकान के सामने इस बार उस नन्ही सी जान ने अपनी दुकान लगाई। उस शख्स ने उसे कुछ नहीं कहा। थोड़ी सी सब्जियां थी, ऊपर से बाकी दुकानों से काफी कम कीमत। जल्द ही बिक्री हो गई और वह बच्चा उठा और बाजार में एक कपड़े वाले की दुकान में दाखिल हुआ और दुकानदार को वह पैसे देकर दुकान में पड़ा अपना स्कूल बैग उठाया और बिना कुछ कहे वापस स्कूल की ओर चल पड़ा और मैं भी उसके पीछे पीछे चल पड़ा। बच्चे ने रास्ते में अपना मुंह धोकर स्कूल चल दिया। मैं भी उसके पीछे पीछे स्कूल चला गया। जब वह बच्चा स्कूल पहुंचा तो 1 घंटा लेट हो चुका था, जिस पर उसके टीचर ने डंडे से उसे खूब मारा।